नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका रेमेडी अपडेट्स चैनल में। सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए हमारे चैनल को, और साथ में लगे हुए बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। दोस्तों, आज हम आपको नाक बहने के घरेलू उपाय के बारे में बताएंगे। जब भी सर्दी का मौसम आता है तब नाक बहना शुरू हो जाती है, और जब नाक बहने लगती है तब सांस लेना भी मुश्किल हो जाता है। इतना नहीं, ऐसे में आप ना तो सो पाते हैं और ना ही अच्छे से खा पाते हैं, और ना ही आपको किसी चीज़ पर ध्यान लगता है। यह उनके लिए भी आसान नहीं है जो लोग आग के आसपास मौजूद होते हैं। बहती हुई नाक को रोकने के लिए अपने पास टिश्यू पेपर रखने के स्थान पर कुछ घरेलू उपाय करें। इससे आपकी नाक बहना बंद हो जाएगी। जब आप नाक बहने पर घरेलू उपाय को करते हैं तब आपको बहुत जल्दी फायदा मिलता है और आपका पूरा स्वास्थ्य अच्छा हो जाता है। आप इस उपायों में लहसुन का प्रयोग करके, अदरक का प्रयोग करके, गर्म पानी गार करके आप भी कर सकते हैं दोस्तों। तो ये जानते हैं कोई घरेलू उपाय जिनसे आप नाक बहने की समस्या से निजात पा सकते हैं। लहसुन का इस्तेमाल करके आप खुद ही अपना इलाज कर सकते हो। लहसुन में बहुत ही एंटीबायोटिक गुण पाए जाते हैं जो हमारे स्वास्थ्य के प्रति बहुत ही ज़्यादा संवेदनशील होता है। यदि किसी की नाक बंद हो जाए या जुकाम होने का नाक से पानी बहना शुरू हो जाए तब ऐसे में लहसुन का इस्तेमाल करके बहुत ही फायदा मिलता है। इसके प्रयोग लाने के लिए लहसुन कली को हल्दी पाउडर मिलाकर पानी में उबाल लें। जब अच्छे से पक जाए तब इसे उतार कर ठंडा कर लें और फिर इसका सेवन करें। इससे आपकी नाक खुल जाएगी और अगर नाक से पानी बह रहा हो तो उससे भी छुटकारा मिल जाएगा। नाक बहने के उपचार में सबसे घरेलू, सबसे बेहतरीन और आसान उपाय है नमक के पानी के गरारे करना। नमक के पानी में लवणीय गुण पाए जाते हैं। इसका प्रयोग करने के लिए 1 कप पानी में 1 चम्मच नमक को अच्छे से मिला लें और उस पानी से कम से कम 30 सेकंड तक गरारे करें। ऐसा करने से आपको राहत मिलेगी और इससे आपका नाक बहना बंद होता ही है, साथ ही आपके गले की खराश भी दूर हो जाती है। नाक बहने के घरेलू उपचार में सरसों का तेल बहुत फायदेमंद साबित होता है। इसमें सरसों के तेल की महकी बहुत असरदार साबित होती है। जब आप सरसों के तेल को सूंघते हो तब आपकी नाक बहने का इलाज आसानी से हो जाता है, जिससे आप सांस को आसानी से ले सकते हैं। इसका उपचार करने के लिए 1 चम्मच सरसों के तेल को कटोरी में डालकर 10 सेकंड तक माइक्रोवेव में रखें। फिर इस तेल की एक एक बूंद नाक में डालें। इस प्रकार करने से आपको आराम मिलेगा। अदरक में कई सारे एंटीसेप्टिक गुण पाए जाते हैं और यदि आप अदरक की चाय का सेवन करते हो तब आपको बहुत ही फायदा मिलता है। अदरक की चाय बहुत ही जल्दी बन जाती है। इसके लिए 1 कप में 3 टुकड़े अदरक के डालकर 1 कप गर्म पानी को डाल दें और फिर इसमें दालचीनी डालकर अच्छे से उबाल दें। फिर से गर्मा गर्म पिएं। इस प्रकार करने से आपकी बहती हुई नाक बहुत ही जल्दी ठीक हो जाती है। इतना ही नहीं, इससे आपके गले संबंधी रोग भी ठीक हो जाते हैं। इसलिए इसका सेवन दिन में कम से कम 2 से 3 बार जरूर करें दोस्तों। तो दोस्तों, आजकल सर्दी का मौसम चल रहा है और नाक बहने का रोग आसानी से हर किसी को लग जाता है। अगर आप भी इस समस्या से छुटकारा पाना चाहते हैं तो इन घरेलू उपाय करें और इस समस्या से निजात पाएं दोस्तों। तो कैसा लगा आपको ये वीडियो? लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और चैनल रेमेडी अपडेट्स को सब्सक्राइब करना मत भूलना। अब अपने दोस्त को इजाज़त दीजिए। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।